फ्रीज वर्सेस आरओ वर्सेस मटका। मैं हूँ फ्रीज, मैं हूँ आरओ और मैं हूँ मटका। जो मुझे यूज करते हैं वीडियो को लाइक करेंगे और जो लोग हम दोनों को यूज करते हैं वो सब्सक्राइब करेंगे। चलो देखते हैं कौन जीतता है। लेट्स गो। मेरा आविष्कार तो 18वीं ईस्वी में हुआ था और मेरा आविष्कार 1959 में हुआ था और मेरा आविष्कार 12वीं शताब्दी में ही हो गया था। मेरा ज्यादातर प्रयोग खाने को ठंडा रखने और पानी को ठंडा करने के लिए यूज किया जाता है और मेरा सबसे ज्यादा प्रयोग पानी को साफ करने और पानी को ठंडा करने के लिए यूज किया जाता है। मेरा प्रयोग खाना पकाने और पानी को ठंडा करने के लिए किया जाता है। मैं बिजली से चलता हूँ और मैं भी बिजली से चलता हूँ, लेकिन मेरे अंदर बिजली का कोई काम नहीं। मेरा प्राइस 10 से 20 हजार के आसपास होता है और मेरा भी प्राइस 10 से 20 हजार के आसपास होता है, लेकिन मेरा प्राइस 100 से 200 रुपए के आसपास होता है। वैसे आपके घर इनमें से क्या है वो कमेंट करो।